हाय गाइस, गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। आज हम इस वीडियो में महत्वपूर्ण अपडेट लेकर के आए हैं और यह अपडेट उन अभ्यर्थियों के लिए है जो यूपीपीसीएल में एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट, कैंप असिस्टेंट या कंप्यूटर असिस्टेंट की स्किल टेस्ट की तैयारी कर रहे थे और उनके एग्ज़ाम से संबंधित जो उनका स्किल टेस्ट होना था उससे संबंधित अभी एक आयोग ने ऑफिशियल ऑर्डर जारी किया है। तो चलते हैं, वीडियो शुरू करते हैं, पूरी जानकारी देंगे। और यदि आप चाहते हैं इस तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा सकते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, विद्युत सेवा आयोग ने ये 21/4/23 में यानी कल की डेट में ये ऑफिशियल ऑर्डर जारी किया है। यहाँ आप देख सकते हैं कि जो आपका गोदावरी टावर सीतापुर रोड लखनऊ में ये स्थित है आपका सेंटर, जहाँ पे आपकी दक्षता परीक्षा होनी थी उसको सील कर दिया गया था। उसी संबंध में यहाँ पर ये आपका एक ऑफिशियल ऑर्डर जारी किया गया जहाँ पर ये परीक्षा होनी थी सिविल सहायक ग्रेड 3 और कंप्यूटर असिस्टेंट और कार्यकारी सहायक एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट। ये परीक्षाएं जो 24 तारीख में होनी थी दोनों, और ये कार्यकारी सहायक की 25 से 29 तक होनी थी। तो ये परीक्षाएं अग्रिम आदेश तक ये पोस्टपोन कर दी गई हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर एक न्यूज़पेपर में भी आया था कि ये सेंटर सील कर दिया गया है और यहाँ पर बताया भी गया था 25 अप्रैल से कुछ पावर कॉर्पोरेशन की परीक्षाएं थी, तो कैसे देंगे वो परीक्षाएं बच्चे जो है, तो ये सील कर दिया गया था। इस संबंध में आपका जो ये जो स्किल टेस्ट था वो पोस्टपोन कर दिया गया है। यहाँ भी देख सकते हैं, इस जो सील करने के बाद आपका जो है इस तरह से ये लिख दिया गया है पूरा ये सेंटर जहाँ पे आपकी स्किल टेस्ट होनी थी वो सील कर दिया गया है। तो यदि आज की अपडेट वीडियो चला हो तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।